A good afternoon, a good morning, and a very good evening to all of you who are joining us from the whole globe today. I would like to welcome you all to this Zoom session, which is conducted in collaboration with the Women's Indian Chamber of Commerce and Industry, the UK division. I'm truly delighted that the president of WIKI, Mrs. Krishna Pujara, and the vice president, Mrs. Anita Goyal, who are today with us with a lot of their members. Even more delighted today with our guest speaker, Mrs. Kalpana Saroj. Now, ladies and gentlemen, I'm truly honored also to be hosting this Zoom session with a wonderful philanthropist all the way from Kenya, Mrs. Meenaben Kagram. Let me introduce today's guest speaker, Mrs. Kalpana Saroj. A lady, a female entrepreneur, and a TEDx speaker. Currently, the chairman of Kamani Tubes in Mumbai. She is a businesswoman, owner of a multi-million dollar business empire. She is originally described as the slumdog millionaire. Born in 1961 in a village called Roperkheda in Maharashtra, she was a child bride at the age of 12. And lived in the slums of Mumbai with her in-laws and her husband's family. She suffered mental, physical abuse and was then rescued by her father, who brought her back to the village, where unfortunately she suffered ostracism. And here she was ostracized so badly that she even tried to take her own life by committing suicide. But God had a different plan for her. She survived that. At the age of 16, she moved back to Mumbai and started working in a garment factory.
With some government loans, she started a tailoring business. Time went on, experience came on, and she started her Kalpana Saroj film production and produced her first Marathi movie, Kela Ranjini. She built a successful real estate business and was known as entrepreneurial skills. She was known for them. She was on board of Kamani Tubes when it was actually going through a downturn and into liquidation in 2001. She took over, restructured, and brought it back into a profit margin. By religion, Kalpana Saroj is a Buddhist and is inspired by the teachings of Dr. Ambedkar. In 1980, she married a young gentleman called Samir Saroj at the age of 22. She had a son by the name of Amar and a daughter, Seema. Life has its ups and downs. Unfortunately, 9 years later, Kalpana Saroj lost her husband. She inherited the business, and she currently is married to a very fine, a humble human being, Mr. Shubhakaran. Kalpana Saroj is a recipient of over 400 awards nationally and internationally. In 2013, she received a Padma Shri Award for Trade and Industry by the President of India at that time, Sri Pranab Mukherjee, and she received this at the Rashtriya Bhavan in New Delhi. She was appointed as the director of the board of directors at the Bharatiya Mahila Bank by the government of India. She also serves on the board of governors of the Indian Institute of Management in Bangalore. Above all, Kalpana Saroj is an amazing individual, very humble, very hospitable, and a very friendly person. I could carry on talking to you about Kalpana Saroj and her achievements, but she herself is going to share some of them with us today. In fact, I hold tremendous pride in calling her a friend, a dear sister. Kalpana ji, a very warm welcome. But before I complete the welcome, the Vice President of Wiki, we have Anita Goyal. She is a very successful entrepreneurial woman. She's a CEO and a trustee of the Hemraj Goyal Foundation and the Hallmark Care Homes Foundation. She is patron of Binti International and an ambassador of the Alzheimer's Society. She's an award-winning philanthropist, a community champion, and an author of Voices from Punjab and Voices from Gujarat. Anita's passion for teaching led her to become a teacher and an assistant head teacher. She's completed her MA in special and inclusive education in London and is pioneering personal development workshops in schools across the United Kingdom. She's passionate about making a difference and believes in doing everything with a passion and purpose. Yet a very humble and a lovely personality, we have Anita Goyal, who is going to be formally welcoming you on behalf of Wiki UK. Anita ji, you're live on now. Thank you, Lalit, for that wonderful introduction. I'm really humbled to be welcoming everybody today on behalf of the Women's India Chamber of Commerce and Industry. It's a really great, you know, opportunity to share Kalpana Saroj's story with a collective of people, like-minded people. And it's wonderful to have Meena Kangram with us as well, and your co-host, Ellie, and of course yourself, Lalit, as well as Krishna Pujara, who is our president of the Wiki division of UK. And, you know, I'm really looking forward to making a difference to women in industry and commerce through this wonderful collaboration. I'm really excited for, you know, hearing Kalpana Saroj's story, because it's a phenomenal, inspirational story, which
celebrates what women can really do when they put their mind to it, when they use their strength and resilience to become some incredible human being that can do business with kindness and compassion. So this, I would say, is a marker for what the women of Wiki UK division do. They are, you know, a group of women who have a really a real strength in leading the way in what they do and to be excellent role models to the women of the world. So I welcome you all, and I really hope you enjoy this afternoon hearing the best of the best. And I'll hand over to you now, Lalit. Thank you very much. Thank you very much, Anita. I really appreciate that very warm welcome for Kalpana Saroj. And I must say, I have also attended your vision board class, if you remember, one of the first ones that you were conducting. So truly delighted to have you on board. And now I actually hand over to our Zooming personality, Mrs. Meena Venkatram, who is doing this all the way from Nakuru, Kenya, to formally and traditionally welcome Kalpana Sarojji, and then we start the program officially. Thank you, Anita. Meena Ben? You need to unmute yourself, Meena Ben. Thank you. Thank you, Lalit Bhai. Thank you, Anita Ben. Thank you, Sarod Ben. I've got something for you, Kalpana Ben. Both are names, so it's okay. This is special. If, as you can see, I'm completely Maharashtrian today. आपके आपकी जैसी हो गई मैं जी जी इसीलिए वो गाना भी लगाया था फुगड़ी माजी सांडली का आज आपका दिन है आपके लिए कुमकुम जी थैंक यू एंड चौखा एंड आपके लिए ट्रेडिशनल जुड़ा के लिए बहुत सुंदर थैंक यू एंड हाँ मेरे लिए सारे हार हल्दी कुछ सारा कुछ थैंक यू एंड वेलकम ओह माय गॉड आरती पंकज एंड समथिंग स्पेशल फॉर यू ओह थैंक यू वेरी मच That's a Buddha for you. I'm so happy. बहुत खुश हूँ मैं थोड़ा हिंदी मैंने आपको बोला था ना मुझे हिंदी बहुत नहीं आती है so I'll try. Global namaskar to everybody. Swagatam. Jambo. Karibu. Welcome to all to Nakuru town of the world famous flamingos. Wildlife and where fastest marathon runners in the world are born. As always, Dr. Lalit, who is a world famous cardiopedic author of the book Pushti Maragya, this is the one. And yes, he's the backbone of this session, and myself are super excited to welcome you all. Welcome Women's Indian Chamber of Commerce and Industry members, Krishna Ben Pujara, the President, Anita Ben Goyal, the Vice Presidents. Tumcha Swagat hai, Dr. Kalpana Ben. I can't wait to listen to your motivation story. Dhanyavad, thank you. Over to you, Lalit. Thank you very much, Meena Ben. कल्पना जी आपका हार्दिक स्वागत है इस Zoom प्लेटफॉर्म पे हम सब दर्शकों को ये बताएंगे कि आज का सेशन जो है वो मिक्स्ड है अंग्रेजी में और इंग्लिश और हिंदी में तो जैसे भी आपको योग्य लगे हम आपको थोड़े से प्रश्न पूछेंगे और आप उनके सवाल हिंदी में दो इंग्लिश में दो कोई भी हो नो प्रॉब्लम तो आपका हार्दिक स्वागत है इस Zoom पे और हम सब इतने खुश है कि आप हमारे बीच आज है और आपकी जो स्टोरी लाइफ स्टोरी है वो हमारे साथ शेयर करने वाले हैं तो मैं आपको ये पहला प्रश्न पूछूं कल्पना जी हाँ, कि हाँ. आपकी जिंदगी कहाँ से शुरू हुई
और अभी कहां तक आप पहुंचे हैं। तो ये पूरी जिंदगी 10 मिनट में तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए कि आपकी हाईलाइट क्या है वो हमको बताएं, तो हम सबको भी ऐसी प्रेरणा मिल सके। थैंक यू कल्पना जी। थैंक यू वेरी मच। आप सभी को मेरा बहुत बहुत नमस्कार, और आप सबने मुझे यहाँ पर बुलाया है उसके लिए मैं सही में आप सभी की बहुत बहुत आभारी हूँ। और मैं आप सबके बीच में हूँ, मुझे बहुत खुशी है। और आज जो आप सुनना चाहते हैं तो खैर मैं बताना चाहूंगी। तो खैर मैं एक तो बहुत छोटे से गांव से, जहाँ आज भी अगर गिनेंगे तो 100 घर गिनने को होंगे, ऐसे छोटे से गाँव में, जैसे रेपाड़खेड़ आपने बोला है बीच में, तो उस रेपाड़खेड़ में मेरा जन्म हुआ। मेरे पिताजी एक पुलिस हवलदार थे और बाबा चाहते थे कि मैं मैट्रिक तक पढ़ूं, लेकिन उस वक्त की जो समाज व्यवस्था है और जो मतलब जो लोग हैं वो नहीं चाहते थे। उस वक्त तो ऐसे ही था कि लड़कियों को ज्यादा पढ़ाया नहीं जाता था, और फिर मैं बुद्धिस्ट होने के नाते तो फिर और भी घर और समाज के लोगों ने दबाव डाल के मेरी शादी उम्र के 12 साल में कर दी। शादी के बाद में मैं काफी पढ़ना चाहती थी, आगे बढ़ना चाहती थी पढ़ लिख कर, पर वो नहीं हो सका। खैर शादी होकर जब मैं ससुराल आई तो ससुराल में भी मतलब इस कदर वो लोग टॉर्चर करते थे कि 6 महीने के अंदर मेरी ऐसी हालत हो गई कि मेरे बाबा जब लेने के लिए, देखने के लिए, मिलने के लिए मुझे आए तो पहचान नहीं पाए कि ये उन्हीं की बेटी है। इतना बुरा हाल उन लोगों ने मेरा कर रखा था। तो मेरे बाबा बड़े ही क्रांतिकारी विचारों के थे। मेरे बाबा ने कहा कि नहीं, मतलब उस जमाने में, कि मैं बेटी को इस तरह से छोड़ नहीं सकता मरने के लिए तुम्हारे पास, मैं अपनी बेटी को लेकर जाऊंगा। एक्चुअली उन लोगों ने काफी कोशिश की कि ना ले जाए, लेकिन मेरे बाबा पुलिस के ड्रेस में आए हुए थे, पुलिस वाले थे ही थे, तो वो मुझे अपने गांव लेकर गए और मुझे कहने लगे कि बेटा जो हो गया भूल जाओ, सोचो कि एक बुरा सपना था और अभी मैं तुमको फिर से स्कूल में दाखिला दूंगा और तुमको पढ़ना है। लेकिन यहाँ आने के बाद में हालात और बुरे हो गए, क्योंकि लोगों ने जब देखा तो लोगों को ये बात बर्दाश्त नहीं है कि एक लड़की जिसकी शादी हो गई है वो ससुराल से मैके कैसे आ सकती है इस तरह से, क्योंकि वो ससुराल में भले मर जाए कोई वादा नहीं है, लेकिन वापस नहीं आ सकती है मैके। ये उस वक्त की जो सामाजिक सोच थी वो इस कदर ही थी। तो जितने भी रिश्तेदार है, जितने भी अड़ोस पड़ोस के जो लोग है, वो सबको बड़ा ही बुरा लगता था और सबके सब मेरे माँ बाबा को बुरा भला कहते थे कि ऐसे कैसे हो तुम गए और बेटी को लेकर चले आ गए। अरे ये तो चलता रहता है ना, ससुराल में तकलीफें होती ही रहती है। फिर हमारी दादी नानी इस तरह से बातें करने लगे कि तकलीफें होती है, वो सहने की सहन शक्ति होनी चाहिए लड़कियों में, इस तरह से थोड़ी ना लेकर चले आए तुम और वो भी चली आई। तो मैंने देखा कि वहां जितना टॉर्चर मुझे करते थे, खैर वो पराए थे जो टॉर्चर करते थे, जहां यहां मेरे अपने मेरे मायके के लोग भी इस तरह से कर रहे हैं। और सबसे बुरी बात ये थी कि मेरे माँ बाप टॉर्चर हो रहे थे इन सब के बीच में। तो मैं एक ऐसी बेटी हूँ कि अपने माँ बाप को कुछ दे नहीं सकी, लेकिन उनका जो भी मतलब मान मर्यादा सुख जो भी था वो भी मैंने छीन लिया एक तरह से। तो ये बातें बड़ी बुरी लगती थी मुझे। तो फिर मैंने ये सोचा कि शायद मेरी जिंदगी में कुछ बचा नहीं है, ना मैं पढ़ लिख कर आगे बढ़ सकी, शादी हो गई तो शादी भी सही नहीं है, तो फिर मैं जी के कर क्या रही हूँ। और मैंने पॉइजन पी लिया। तो मैंने पॉइजन एक ज्यादा क्वांटिटी में पिया था ताकि मैं बच ना सकूं। तो इस हालत में मुझे डॉक्टर के पास लेकर गए, बचाने की काफी कोशिश की, लेकिन डॉक्टर ने कहा कि पॉइजन जो है इसके पूरे बदन में गया है तो मुश्किल है। लेकिन फिर हमारे जो पुलिस स्टेशन के जो इंचार्ज थे उन्होंने फिर उनको बोला कि नहीं कुछ भी करो, अकोला से डॉक्टर मंगाओ, जहां से भी जो भी करना है करो, लेकिन इसको यहीं पे बचाना है। तो बड़ी मुश्किल से मुझे बचाया गया। बचने के बाद मैंने देखा कि जितने लोग देखने के लिए मुझे आते थे, फिर वो रिश्तेदार थे, अड़ोस पड़ोस के लोग थे, तो उनके सुर में एक ही बात थी कि ये लड़की तूने ये क्या कर लिया, तुझे पता भी है अगर तू मर गई होती तो लोगों ने क्या कहा होता। लोग तो यही कहते कि महादेव की बेटी ने जरूर ऐसी कोई बात की है जिसकी वजह से इसे मरना पड़ा। तो ये जो बात है वो दिल की गहराई तक पहुंची मेरी कि ये क्या बात हुई, मैं अपने दुख और दर्द को मैं हार गई हूँ और इसलिए मैं मरना चाहती हूँ, लेकिन लोगों को ये बात भी मंजूर नहीं है और इसमें भी लोग ये कहते हैं कि जरूर ऐसा कुछ किया होगा जिसकी वजह से मर गई है। तो फिर मैंने ये सोचा कि ठीक है अगर कुछ करके मरना है तो फिर कुछ करके जीना क्यों नहीं, और ये बात मैंने अपनी इसमें गांठ बांध ली कि नहीं अभी मुझे कुछ करके दिखाना है। जब मैं वापस हॉस्पिटल से घर आई तो मैंने काफी कोशिशें की कि मुझे कहीं सरकारी नौकरी मिले। तो उम्र मेरी बहुत छोटी थी
मैं पुलिस ज्वाइन करना चाहती थी पुलिस डिपार्टमेंट, क्योंकि बाबा पुलिस में थे इसके लिए। तो उस वक्त नई नई लेडीज पुलिस की भर्ती हो रही थी हमारे यहाँ पर, तो मैं डायरेक्ट एसपी के पास गई, मैंने कहा कि मुझे ना पुलिस में भर्ती करवा दीजिए। तो उन्होंने कहा बेटा तुम अभी छोटे हो, तुम मैट्रिक पास कर लो, फिर उसके बाद में तुमको पीएसआई बनाएंगे डायरेक्ट। तो वहां नहीं हुआ, मैं नर्सिंग के लिए मैंने ट्राई किया, वहां पर नहीं हुआ। यहाँ तक कि मैंने ये भी सोचा कि चलो मैं मिलिट्री ज्वाइन कर लेती हूँ ताकि मैं अपने देश के काम आ जाऊँ, लेकिन यहाँ कहीं पर भी मेरी नौकरी का कुछ हुआ नहीं। फिर मैं क्या करूँ, क्योंकि अगर अपने पैरों पे, मैंने ये सोच रखा था कि मुझे अपने कदमों पे खड़ा रहना है, किसी पे बोझ नहीं बनना है, पर कैसे? तो ये एक बड़ा सवाल था कि मैं कैसे ये सारा कर सकती हूँ, और गांव में तो कुछ था ही नहीं करने के लिए। एक तो सरकारी नौकरी करो, नहीं तो फिर खेतों में काम करो, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते थे, और मुझे खेतों में काम नहीं करना था। तो फिर मैंने माँ से कहा कि मुझे ना तुम मुंबई भेजो। इस बीच मैंने सिलाई सीख ली, क्योंकि सिलाई में ऐसे था कि एक ब्लाउज सिलाने पे 10 रुपए मिल जाते थे, तो मैंने सोचा चलो 10 रुपए मैं दिन में 2-3 ब्लाउज तो आराम से सिलूंगी, और 2-3 ब्लाउज सिलते हुए मुझे 25-30 रुपए मिल जाएगा, तो इनफ हो गया इतना। तो इसके लिए मैंने सिलाई वगैरह सीखी, लेकिन बदकिस्मती वहां पर ऐसे थे कि वहां पर भी मुझे सिलाई का कोई काम नहीं मिला, क्योंकि उस जमाने में गरीबी इतनी थी कि साल में 2 जोड़ी के लोग कपड़े पहनते थे, 2 जोड़ी कपड़ों में 2 ब्लाउज अगर साल में पहनेंगे तो मेरे पास रोज का ब्लाउज कहाँ से आएगा। मतलब वहां पर भी मैं फेल हो गई, मैं क्या करूँ। फिर मेरी माँ से मैंने कहा कि मुझे मुंबई तुम भेज दो। तो माँ ने कहा मुंबई जाकर क्या करोगी? मैंने कहा मुंबई जाऊंगी तो मैं कहीं ना कहीं किसी कंपनी में काम करूंगी, तो क्योंकि पढ़ने लिखने में भी अभी दिल लगता नहीं है, तो मुझे बस जाना है, मैं मुंबई जाऊंगी, वहां कुछ काम करूंगी और अपने कदमों पे खड़ी रहूंगी। तो माँ कहने लगी पागल हो गई, ये नहीं जा सकती हो। तो मैं बोला अगर तुमने नहीं भेजा ना तो मैं ट्रेन के नीचे सीधे चली जाऊंगी, क्योंकि मुझे इस तरह की जिंदगी नहीं जीनी है। तो मेरी माँ ने बाबा को समझाया, कहा कि इस लड़की को जाने दो, मुंबई में क्या काम करती है कैसे करती है करने दो, क्योंकि ये लड़की पागल हो गई है, हो सकता है कि ये ट्रेन के नीचे सीधी चली जाए, ये कहीं ना कहीं रहेगी तो कम से कम जिंदा रहेगी, तो इसके लिए इसको भेजो। तो मेरी माँ मुझे मुंबई लेकर आई। तो मुंबई में यहाँ दादर है, दादर में एक बापट रोड बोलकर एक रोड है, उस रोड के ऊपर एक झोपड़पट्टी हुआ करती थी, अभी तो नहीं है खैर, अभी बिल्डिंगें बनी है। तो वो झोपड़पट्टी में मेरे एक चाचा जी थे जो आंखों से मतलब बहुत कम दिखाई देता था उनको, बहुत कम, लेकिन वो खुददार थे, वो अपने पापड़ का बिजनेस करते थे, पापड़ तले हुए पापड़ बेचने का और अपना गुजारा करने का, इस तरह का उनका लाइफ था। तो मैंने कहा कि चलो डूबते को तिनके का सहारा, तो चाचा के घर में रहूंगी। तो चाचा के घर में मेरी माँ ने मुझे वहां पे छोड़ा और उसने कहा कि भाई कुछ दिन इसको रहने दो यहाँ पर, क्योंकि ये लड़की के दिमाग पे कुछ पागलपन सवार है कि कुछ करना है, नहीं तो ये मर जाएगी फिर से। तो चाचा ने मुझे रख तो लिया, लेकिन चाचा को भी ये टेंशन था कि मैं ये झोपड़पट्टी में एक जवान लड़की को कैसे रखूंगा, क्या कल को कुछ बला बुरा हो गया तो मैं क्या जवाब दूंगा। तो चाचा जो काम करते थे, उसी बीच उनकी एक गुजराती फैमिली से जान पहचान थी जो रेलवे में ड्राइवर थे, दादर के ब्रिज के नीचे ही रेलवे क्वार्टर थे, तो वो वहां पर अक्सर पापड़ बेचने जाते थे। तो उनसे उन्होंने कहा कि मेरी बेटी आई हुई है और मैं नहीं चाहता उसको मैं जहाँ रहता हूँ वहां पे मैं उसको रखूँ, तो क्या आप अपने घर में उसको रखेंगे? तो उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल, हमारी 3 बेटियां हैं, चौथी ये भी हो जाएगी, कोई बात नहीं, आप लेकर आइए। और वो गुजराती फैमिली के घर में मैं रहने लगी। तो वो गुजराती फैमिली ने फिर मुझे एक कंपनी में काम दिलवा दिया, होजरी कंपनी में। उस होजरी कंपनी में मैं काम के लिए गई जरूर, लेकिन वो काम जो है वो मैं सिलाई बहुत अच्छे से जानती थी, लेकिन वहां जाने के बाद में मुझसे चली नहीं रही थी। तो सब कहने लगे कि इसको कुछ आता नहीं है, इसको हका लो इधर से। तो मैंने कहा नहीं, मैं काम के लिए आई हूँ, प्लीज मुझे काम को रखो। तो उन्होंने मुझे हेल्पर के लिए काम पे रखा, जो धागा काटने का होता है, तो जो कपड़े सिल के निकलते उसके बाद में जो धागा होता है वो काटने के लिए। तो 2 रुपया रोज, 60 रुपया महीना उस वक्त मुझे उस पगार पे रखा गया। तो मैंने कहा ओके ठीक है, मतलब मैं मुझे काम तो मिला, इस बात से मैं खुश थी, लेकिन अफसोस इस बात का था कि मैं अच्छी कारीगर होते हुए मुझे मशीन क्यों नहीं चलाने आती। तो जैसे ही दूसरे जो लोग है वो बाहर चले जाते थे टी टाइम में या लंच टाइम में, मैं धीरे से मशीन पे बैठ जाती थी और मैंने ट्राई किया। तो दिल दिमाग में डर था इसलिए नहीं चल रही थी मशीन, जैसे ही डर निकल गया मशीन तो चल ही रही थी मुझसे। तो मैंने दूसरे महीने से अंग पे काम लिया कि ठीक है मुझे काम दे दो, मैं अभी मशीन पे काम कर सकती, मैं कारीगर हूँ। और मैंने 225 रुपये कमाए, 225 रुपये कमाए, तो वो मेरे जिंदगी में पहली बार मैंने 100 रुपये कैसे होते हैं देखे, क्योंकि तब तक पैसे देखने का कोई मतलब ही नहीं था, मौका ही नहीं था कोई ऐसे। तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि ये मेरी अपनी कमाई है, मैंने इतने पैसे कमाए।
तो वो पैसे मैंने उस गुजराती फैमिली जहाँ मैं रहती थी उनको कहा कि ये ले लीजिएगा आप, क्योंकि मैं तो आप ही के घर में रहती हूँ खाती हूँ, तो ये पैसे मेरे किसी काम के नहीं। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं बेटा, हम लोग तो बेटियों को देते हैं, बेटियों से लेते नहीं है, तेरे पैसे तेरे ही पास रख। मैंने बहुत जिद की तो उन्होंने लिए, और जब मैं चली गई तो मेरे वो एक पत्रे का एक पेटी होता था उस जमाने में, तो उसमें उन्होंने डाल दिए। और इसी तरह से फिर कुछ दिन बीत गए, 2-2.5 साल बीत गए, तो मेरे पास भी ये हर महीने के 250-300 रुपए जमा होते गए। इसी बीच मेरे बाबा की नौकरी चली गई, नौकरी की प्रॉब्लम होने के बाद मुझे बड़ी प्रॉब्लम हो गई कि अभी माँ बाबा के पास में घर भी नहीं, क्योंकि जो घर था वो गवर्नमेंट का था, तो नौकरी जाने के बाद घर भी छोड़ना पड़ा। तो मैंने उनसे कहा कि आप यहाँ आ जाइए, हम सब मिलके रहेंगे। जब वो सब यहाँ आ गए तो इसी बीच मेरी बहन बीमार हो गई, वो इतनी बीमार हो गई कि उसके लिए 2-2.5 हजार रुपया मेडिसिन के लिए भी हमारे पास नहीं थे, क्योंकि वो जो वक्त था वो इतना बुरा था। मैंने एक छोटा सा घर, माँ बाबा को इधर बुलाया तो मैं मुंबई में नहीं ले सकती थी, तो कल्याण वहां से थोड़ा सा दूर है, तो वहाँ कम पैसों में घर मिलता था। तो मैंने 400 रुपये डिपॉजिट और 40 रुपये भाड़े से घर लिया था चौल में। और इस तरह से मतलब हम लोग खुश थे कि ठीक है बस यही जिंदगी है, लेकिन काम तो कर रहे हैं, अपनी कमाई से हम खा रहे हैं। एक टाइम ही सही, एक टाइम खाते थे एक टाइम नहीं भी खाते थे, क्योंकि इतने बड़े परिवार का गुजारा नहीं होता था, लेकिन ओके बस यही जिंदगी, इससे ज्यादा हमें कुछ नहीं मिलना है, ये मन बना लिया था हमने। लेकिन कुछ दिनों में जो बहन की जो प्रॉब्लम हो गई, जिसको मैं नहीं बचा सकी एक कुछ चंद रुपयों के लिए, तो इसकी वजह से मुझे इतना दुख हो गया, क्योंकि बहन जब मर रही थी तो उसकी आंखों में जो दर्द था कि दीदी मुझे बचा लो, मैं मरना नहीं चाहती, तो आंखें मुझे आज भी याद आती है एक्चुअली। तो वो इतना दिल को दर्द हुआ मेरे कि अगर हमारे पास पैसा नहीं हुआ, पैसों की अहमियत मुझे उस वक्त समझ में आई कि अगर पैसा अगर हमारे पास नहीं हुआ तो हमारे अपने हमें छोड़कर जा सकते हैं, चंद रुपयों के लिए हम उनका इलाज नहीं कर सकते हैं तो कितनी बुरी बात है, तो फिर क्यों नहीं हम पैसा कमाएंगे भाई, हमें कुछ भी करके पैसा कमाना है। और ये बात मैंने अपने दिल में ठान ली कि मुझे पैसे कमाना है, तो मैं कैसे कमाऊंगी पैसे, कहाँ से आएंगे पैसे, क्योंकि मेरा बैकग्राउंड तो कुछ ऐसा है ही नहीं ना, मैं तो इतने गरीब, मतलब एक पुलिस वाले की बेटी, पुलिस वाले की नौकरी भी चली गई, तो अब हमारे पास तो कुछ है ही नहीं है, कोई बैकग्राउंड नहीं है, शादी घर में पान की दुकान भी नहीं जिसका मुझे कोई अंदाजा हो कि बिजनेस क्या होता है, तो मैं क्या करूंगी। लेकिन फिर भी मैंने हार नहीं मानी, मैंने सोचा कि नहीं मुझे कुछ करना है। तो मैंने देखा कि गवर्नमेंट के कुछ स्कीम है जिसमें जो बेरोजगार होते हैं, पढ़ लिख कर मतलब नौकरी है जिनके पास नहीं है, बेरोजगार होते हैं, तो उनके लिए कुछ स्कीम गवर्नमेंट के थे जिस स्कीम के द्वारा वो लोन ले सकते हैं, अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं इस तरह से। तो मैंने कहा ओके मैं ये सब करूंगी, तो मुझे काफी टाइम लगा, 2-2.5 साल लग गए, क्योंकि पता नहीं है ना, नए हैं तो पेपर वर्क करने के लिए ये सारा कुछ। और उसके बावजूद मैंने 50,000 का लोन लिया, 50,000 का लोन लिया और मैंने अपना काम स्टार्ट कर दिया। मैंने बुटीक के लिए लिया था एक्चुअली, लेकिन बुटीक का उस वक्त भी जैसे इतना फैशन नहीं था, इतना कुछ ज्यादा काम नहीं था, तो उसके साथ साथ मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ पे फर्नीचर वगैरह का काम अच्छा चलता है, तो मिडिल क्लास के लोग फर्नीचर अच्छा से लेते हैं, तो एक कपाट के पीछे या एक शोकेस के पीछे मुझे मतलब 500-1,000 रुपए ऐसे मिल जाता था, जैसा बिजनेस करेंगे इस तरह से। तो मैंने सोचा ये भी अच्छा है, तो मैं उसके साथ में भी जुड़ गई। लेकिन ये करते करते मेरे दिमाग में एक ये आया कि बहुत सारे यूथ ऐसे हैं जिनको सरकार नौकरी नहीं दे सकती है, और वहाँ तब ऐसा कोई प्राइवेटाइजेशन था नहीं जिसको मतलब किसको भी नौकरी कहीं पर भी मिले, जो भी होगी सरकार नौकरी देगा, और सरकार के पास इतनी नौकरियां है ही नहीं, तो बहुत सारे बच्चे जो है वो बेरोजगार थे। तो मैंने एक संगठन बनाई, एक एनजीओ बनाया जिसका नाम था सुशिक्षित बेरोजगार युवक संगठन। उसका काम ऐसे था कि एक प्लेटफॉर्म पे सबको मतलब बेरोजगारों को जमा करना, फिर जो गवर्नमेंट के स्कीम है उसके अधिकारियों को बुलाना, बैंक के जो अधिकारी है उनको बुलाना, और सामने गेट टुगेदर मतलब एक प्रोग्राम ऐसे रहते थे, और वो समझाते थे कि कैसे बैंक से लोन लिया जाता है, क्या क्या स्कीम गवर्नमेंट की है, वो क्या तुम कर सकते हो, किस तरह से लोन फेर सकते हो, मतलब इस तरह से सारा कुछ। और मैंने ये सारा शुरू किया तो बहुत सारे लड़की लोगों को मैंने लोन लेके दिया, किसी ने सलून का उनका दुकान खोला, किसी ने मूर्ति बनाने का खोला, उस वक्त रिक्शा का हमारे यहाँ चलन बहुत था, तो किसी ने रिक्शा ले लिया, कोई कहते थे नहीं नहीं मैडम हमको नहीं चाहिए बाबा लोन वोन, हम कहाँ हुए चक्कर में फंसे, हमको तो आप नौकरी ही लगा के दो। तो ऐसे कई लड़के थे जिनको मैं नौकरी पुलिस में मंत्रालय में जहाँ पर मतलब उनकी जैसे कैपेसिटी जिस हिसाब से उस हिसाब से मैंने उनको लिया। तो इस वजह से हुआ ये कि सब लोगों में मेरा नाम बड़ा मतलब अच्छा हुआ कि ये जो लेडी है ये बहुत अच्छा काम करती है। तो जिसकी जो भी तकलीफ होती थी वो सारे मेरे पास चले आते थे कि ये तकलीफ है मैडम इसको थोड़ा सॉल्व करके दो हमें। तो इसी तरह से एक लैंड थी जिस लैंड में बहुत सारे लिटिगेशन थे, एक्चुअली गवर्नमेंट के लिटिगेशन थे, वो लिटिगेशन वाली लैंड वो मेरे पास ले आए, कहने लगे कि हमारे पास इतनी एक लैंड है और
ये है तो मिट्टी लेकिन सोना बन सकती है, अगर आप चाहो तो मैं 2.5 लाख रुपए में आपको देना चाहता हूँ, और 1 लाख की मुझे सख्त जरूरत है। जब उसने उसकी जरूरतें बताई तो मुझे अपनी जरूरतें याद हमेशा रहती थी कि इंसान जब जरूरत कमा रहा हो तो उसके क्या तकलीफें होती। मैं ओके ठीक है, मेरे पास मैंने यहाँ वहां से करके उसको 1 लाख रुपए दिया, बोला 1.5 लाख रुपए तेरे को बाद में दूंगा। इस तरह से वो प्लॉट उसने मुझे दिया, लेकिन उस प्लॉट पे इतने सारे लिटिगेशन थे, वो सारे लिटिगेशन निकालते निकालते 2-2.5 साल निकल गए। लिटिगेशन जब जैसे ही खत्म हो गए, वो 2.5 लाख की जमीन 50 लाख की ऑटोमेटिकली हो गई क्योंकि लिटिगेशन सारे निकल चुके थे। लेकिन यहाँ पर फिर प्रॉब्लम आ गया। प्रॉब्लम ये आ गया कि इस जमीन का मैं करूंगी क्या, तो जमीन का ये करूंगी कि मैं इसको डेवलप करूंगी। डेवलप करने के लिए मैंने एक सिंधी पार्टनर को अपना पार्टनर लिया, 65% उसका, 35% मेरा। इस तरह से हमने प्लान पास किया। जैसे हमारी बोर्ड लिखे तो वहां के जो लोकल गुंडाज है उन लोगों को बड़ा बुरा लगा कि एक लेडीज कैसे ये सारा कुछ कर सकती है, बिल्डर कैसे बन सकती है, क्योंकि ये तो मर्द लोगों का सारा कुछ काम है ना, क्योंकि हमारा देश जो है वो पुरुष प्रधान देश है, ये पुरुष का काम है, ये स्त्री कैसे कर सकती है, तो ये सारी बातें। और फिर इन लोगों ने काफी कुछ डराने धमकाने की बातें की, काफी कुछ मुझे सताने का काम किया, लेकिन मैं कहीं डरती भी नहीं थी और उनके सताने से हारती भी नहीं थी। तो फिर इन्होंने किया, मेरे नाम की सुपारी दे दी, और 5 लाख रुपए का सुपारी दे दिया, कहा कि इसको मतलब इस कैसा मारना है और नेपाल भाग जाना है वगैरह वगैरह सारा कुछ ऐसे। तो जैसे ही वहां उस मीटिंग में जहाँ वो सुपारी की बात चल रही थी, तो मेरे एक शुभचिंतक बैठे हुए थे जिनके फैमिली में मैंने लोन लेके दिया था, और मैं उनके फैमिली में मेरे लिए काफी अच्छी सद्भावनाएं थी। तो उन्होंने जब सुना तो उन्हें बड़ा अटपटा लगा कि अरे अच्छी लेडी है, अच्छा काम कर रही है, समाज के लिए अच्छा कर रही है, इसको क्यों बेचारी को मार रहे हैं। तो जैसे ही वो मीटिंग खत्म हो गई, वो मेरे घर आया, उसने कहा कि दीदी आप एक काम करो, प्लीज आप अपने गाँव निकल जाओ। मैंने कहा भाई क्यों निकल जाऊं मैं अपने गाँव, बोला नहीं आपको जाना ही पड़ेगा। तो मैंने कहा नहीं आप जब तक नहीं बताओगे मैं कैसे जाऊंगी, तो बोला मैं बताऊंगा लेकिन मेरा नाम नहीं आना चाहिए। बोला नहीं बताऊंगी, आप बताइए मुझे अपना नाम क्या, मतलब क्या हुआ। तो फिर उन्होंने कहा कि ऐसे है कि इस तरह की बातें हुई है वहां पर और वो लोग बड़े खतरनाक है, हमारे खुद के हाथ जले हुए है, तो आप प्लीज अपने गाँव चले जाओ, जिंदा रहोगे तो सब कुछ करोगे, नहीं रहोगे तो क्या करेंगे। बोला नहीं ऐसे नहीं है, मैं ऐसे गाँव जाने वाली नहीं हूँ, लेकिन तुम्हारा नाम भी कहीं आने वाला नहीं है। मैं सीधा पुलिस कमिश्नर के पास गई, पुलिस कमिश्नर वहां उस वक्त भुजिंगराव मोहिते जिनका नाम था, उनके पास में गई, उनको मैंने बताया कि ऐसे ऐसे वहां पर मेरी सुपारी दी गई है। तो उन्होंने कहा कि कैसे मुमकिन है। मैंने कहा साहब पुलिस डिपार्टमेंट आप है, आप देखिए कैसे, मुझे जब तक जो खबर आई है मैंने आपको बताया है। तो उन्होंने फिर एरिया के डीसीपी एसीपी पुलिस स्टेशन सबको इन्फॉर्म किया और पता चला कि वाकई में ये सारा कुछ एक जो ये है ग्रुप है वो उसने ये किया है। तो पुलिस ने उनको पकड़ा, उनको जो करना था किया, लेकिन फिर मुझे बुला के लिया कि आप अभी ठीक है लेकिन आप सिक्योरिटी ले लो, क्योंकि आप बिजनेस में आए हो सकता है आज आपको पता चले, आगे आपको पता ना चले फिर क्या करोगे। तो उनसे मैंने कहा कि नहीं मैं सिक्योरिटी नहीं लूंगी, अगर आपको देना है तो मुझे रिवॉल्वर लाइसेंस दे दीजिए। और यकीन मानिए दूसरे दिन मुझे 11 बजे उन्होंने बुलाया, 11 बजे से शाम को 6 बजे रिवॉल्वर लाइसेंस मेरे हाथ में था। तो मुझे ऐसे लगता है कि भारत की मैं पहली ऐसी महिला होंगी कि जिसको एक दिन में मतलब 24 घंटे भी नहीं 12 घंटे के अंदर रिवॉल्वर लाइसेंस दे दिया, क्योंकि उसका प्रोसेस है बड़ा लंबा चौड़ा, लेकिन मुझे वो मिल गया। और उसके बाद फिर मैंने रिवॉल्वर वगैरह खरीद लिया। तो इस तरह से फिर मैं बिल्डर बनी, बिल्डर बनने के बाद में मैं शुगर फैक्ट्री की डायरेक्टर बनी, और यही सब करते हुए फिर जो लोग थे कमानी ट्यूब्स जिसकी वजह से जिसकी मैं चेयरमैन हूँ, तो ये जो कंपनी है इसके जो वर्कर्स थे तो उनको ये सारी बातें पता थी, काफी सारे लोगों में मेरा काफी अच्छा नाम था कि लेडी जो है ये बड़ा अच्छा काम करती है, जो भी काम हाथ में लेती है उसको पूरा करती है वगैरह। तो ये लोग भी मेरे पास आए, कहने लगे कि हमारी जो कंपनी है वो जो लिक्विडेशन में जा रही है, बहुत ऐतिहासिक ऐसी कंपनी है मैडम, तो इसको आप टेक ओवर कर लो। तो एक इंडस्ट्री है, एक इंडस्ट्री को मैं कैसे टेक ओवर कर सकती हूँ, बाकी के काम ठीक थे लेकिन ये सारा मैं कैसे कर सकती हूँ। तो उन्होंने कहा कि नहीं हमें विश्वास है, आप मिट्टी को छू लो सोना बन जाएगा, ये हमें विश्वास है, आप इसको बस इसको आप बचा लो। तो तब भी मैंने मना किया, तब भी उन्होंने कहा कि हमारे 93 वर्कर्स जो है वो भूख और प्यास से मर गए हैं, जो कंपनी इनको 100% बोनस दे रही थी आज उसका वर्कर्स भीख मांग रहा है बस स्टॉप पे, मतलब इतनी बुरी हालत है, तो प्लीज आप। तो मैंने बहुत सोचा कि ठीक है ना, अगर हम कोशिश करते हैं, अगर ठीक हो गया तो वेल एंड गुड, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं है, कोशिश करने से क्या जाता है, क्योंकि उस भूख प्यास का दर्द जो था वो मुझे था।
कैसे मजबूरियां होती है, कैसे दवा के खातिर लोग मरते हैं, जैसे उसने कहा कि 93 लोग मर गए, तो ये दर्द के कारण मैंने कहा कि ओके ठीक है मैं तुम्हारे लिए, मैंने नहीं सोचा कि मुझे क्या मिलना है, कुछ भी नहीं, क्योंकि कंपनी सिख थी, मुझे कुछ मिलना है ऐसी कुछ नहीं था, लेकिन मैं इन वर्करों के लिए क्या कर सकती हूँ ये सोच लेकर जब मैं गई आगे, तो वहां पर जब हम कंपनी में वो लोग मुझे लेकर गए वर्कर्स, तो वहाँ बोर्ड की मीटिंग चल रही थी, बोर्ड की मीटिंग में कोर्ट के अंडर कंपनी होने की वजह से कोर्ट के डायरेक्टर वहां पर थे, चार पांच बैंक के जो लायबिलिटी थी उस बैंक के सारे डायरेक्टर वहां पर थे, यूनियन डायरेक्टर, और गवर्नमेंट ने कुछ फंड इन लोगों को दिया था तो गवर्नमेंट के डायरेक्टर, इस तरह से वहां पर जो है वो मीटिंग चल रही थी। तो वहां पर उन्होंने कुछ सवाल मुझसे पूछे, मैंने उनके जवाब दिए, शायद उनको ठीक लगे, और उन्होंने कहा कि ओके ठीक है हम आपको एज ए प्रेसिडेंट नियुक्त करते हैं और आपको डे टू डे के काम आज और अभी से देखने हैं, और इसमें जो पैसे डालने हैं तो फिलहाल आपको 2.5 करोड़ रुपया जो है वो IDBI हमारी ऑपरेटिंग एजेंसी थी बोला वहां पर आपको जमा करने हैं और डे टू डे के सारे काम देखने हैं, अब कल कोर्ट आपको देगा या नहीं देगा ये हमें नहीं पता, अब कंपनी कोर्ट के अंडर है, सीख है BFR कोर्ट के अंदर, अगर कोर्ट ने आपको कंपनी दे दी तो वेल एंड गुड, और अगर नहीं दी तो आप अनस्वीकृत क्रेडिटर के लाइन में आप भी खड़े होंगे, आपको ये मंजूर है? मैंने कहा हाँ बिल्कुल मंजूर है मुझे, क्योंकि मैं सोच के ही गई थी मुझे कुछ काम करना है। मैं गई, मैं 2000 में वहां पर गई थी, मैं 2000 से लेकर 2006 तक मैंने इतना सारा काम वहां पर किया, लेकिन हर चीज को बड़ी बारकाई से मैंने वहां पर देखा, जब मैंने देखा वहां पर तो मुझे पता चला कि 160 करोड़ का कर्जा है और 140 लिटिगेशन की केसेस है और दो बड़ी यूनियन है, इस सबको फाइट करना है मुझे, तो 160 करोड़ का कर्जा कैसे हुआ, पहले तो उसके ऊपर बड़ा स्टडी किया मैंने, तो पता ये चला कि इंटरेस्ट और पेनल्टी की वजह से इतना हुआ, क्योंकि प्रिंसिपल अमाउंट जो है वो कम है, लेकिन 87 से लेके 2000 तक ना तो इंटरेस्ट दिया गया, ना तो पेनल्टी दी गई, ना तो मुद्दल दिया गया, तो इसकी वजह से वो सारा बढ़ता चला गया, इसीलिए 160 हो गया। तो मैंने कहा कि अगर किसी ने इंटरेस्ट और पेनल्टी माफ कर दिया तो शायद हमको इजी हो जाएगा करने के लिए, वरना ये तो बहुत मुश्किल है, कर नहीं पाएंगे, कैसे करेंगे, तो कौन कम कर सकता है, बैंक के चेयरमैन, पता नहीं एक करे बाकी के चार ना करे तो फिर बात वही रह जाएगी, उससे अच्छा है हम फाइनेंस मिनिस्टर को डायरेक्ट मिलते हैं जिनके अंडर बैंकिंग है। तो मैं डायरेक्ट जाके फाइनेंस मिनिस्टर को मिली जिनके अंडर बैंकिंग था, उनको मैंने बताया कि ये जो सुप्रीम कोर्ट की बेबी है, क्योंकि उस जमाने में हमारी कंपनी जो है ये देश का पहला ऐसा निर्णय है जो वर्कर्स को मालिक बनाया गया और मालिक को बाजू में कर दिया गया, तो वर्कर मालिक किसने बनाया, सुप्रीम कोर्ट ने बनाया, अभी वो डिफॉल्टर हो गए हैं और वो लिक्विडेशन में अगर चला जाता है तो किसी को कुछ नहीं मिलना है, तो अगर किसी को मिलना है, अगर आपने ये पेनल्टी और इंटरेस्ट हमें माफ कर दिया तो एटलीस्ट प्रिंसिपल तो इन लोगों को मिलेगा और वर्कर्स को जो रोजगार मिलेगा सो अलग, तो शायद उनको मेरी बात ठीक लगी और उन्होंने कहा कि ओके ठीक है, और उन्होंने सारी बैंक से बात कर ली, फिर बैंक ऑफ ये IDBI में हमारी फिर से OTS वाली मीटिंग हुई सारे बैंकर्स के साथ में, उन्होंने हमें एक साल का टाइम दिया, उन्होंने कहा कि हम तुम्हें एक साल देते हैं, पेनल्टी और इंटरेस्ट सारा का सारा माफ करते हैं, लेकिन एक साल जो हमने तुमको दिया है अगर तुमने उस एक साल में हमें पैसे जो जो मुद्दल है उनका वो जो अगर हमने उनको दिए तो 25% हम उसमें से भी आपको माफ कर देंगे, और इस तरह से OTS उनके साथ में हो गया और जहां 160 था वो हाफ पे आ गया क्योंकि इंटरेस्ट और पेनल्टी सारा कुछ माफ हो गया, और इसी तरह से मतलब कुछ लोग सपोर्ट किए कुछ लोग नहीं सपोर्ट किया, हमारी हेयरिंग होते थे हर बार कोर्ट के अंदर, और 2006 में 21 मार्च 2006 में कोर्ट ने कंपनी मुझे दे दी, और जब कंपनी कोर्ट ने मुझे दे दी तो सबको ऐसे लगा कि मुझे खुद लगा कि बहुत बड़ी बात हो ये हो गई है कि कंपनी अभी मिल गई, काम सारा बहुत सारा शायद कम हो गया होगा, लेकिन नहीं, कोर्ट ने हमें एक ऑर्डर ऐसे की कि 2011 में आपको सीका से बाहर निकलना है, क्योंकि आज कंपनी सीख है, कंपनी के ऊपर बोझा है, 160 में से मैंने भले आधे कम किए होंगे लेकिन आधा तो है, 45 करोड़ का तो फिर भी मतलब है ही है बोझा, तो वो सारा कुछ निकाल के वर्कर्स को रोजगार देके फैक्ट्री शुरू करके वर्कर को रोजगार देके ये सारा कुछ तुम्हें 2011 में कंप्लीट करना है, मतलब फिर से और डबल मेहनत शुरू हो गई उसके पीछे, और मैंने उस सारी मेहनत की, और मुझे बताती हुई आपको खुशी होती है क्योंकि हमारे पास टाइम कम है तो बहुत सारा नई डिटेल्स बता सकते हैं, तो मैंने 2011 में मैंने फैक्ट्री शुरू की, वर्कर्स के ड्यूज जो देने थे कोर्ट ने कहा था 3 साल में देने हैं, मैंने 3 महीने में दे दिए, बैंकर्स को जो 7 साल में कोर्ट ने बोला लेकिन मैंने बैंकर्स से 1 साल का वादा किया था तो मैंने बिल्कुल 1 साल में ही उनको पैसे दे दिए,
उनको दे दिए, और जितने भी मतलब लाइबिलिटीज थे वो सारे के सारे देकर 2011 में, कंप्लीट 2011 में मैं सिका से बाहर हो गई। और इस तरह ये आपने इतना सारा अचीव कर लिया इतने कम टाइम में, तो मेरा एक प्रश्न आपको है कि इतना सब हुआ, पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम हुए, बिजनेस में प्रॉब्लम हुए, सब में, तो वो कौन सी एक चीज थी जो आपको पूरा हौसला दे रही थी कि नहीं आपको आगे ही बढ़ना है, वो एक चीज कौन सी थी? मेरा अपना आत्मविश्वास। आत्मविश्वास मेरा इतना मतलब दृढ़ आत्मविश्वास कि मुझे बस कोई भी चीज है तो नहीं मुझे करना है, और ये इस तरह से नहीं तो इस तरह से करना है, यानी करना है इसको, चाहे जो भी चैलेंज है इसको स्वीकार करना है और इसको करना है। So you were, आप हर हमेशा कोई भी चैलेंज आ रही थी उसको आप स्वीकार करने के लिए तैयार थी। जी बिल्कुल, क्योंकि जिंदगी और हालात और वक्त ने सिखा दिया था सब कुछ, ये सारे चैलेंज जो है इसको स्वीकार करना है, नहीं करना है तो फिर सामने मौत खड़ी है, क्योंकि कैसे करेंगे, फिर कर ही नहीं सकते। जिंदगी और मौत में से अगर किसी को चुनना है तो जिंदगी के जितने भी कठिन परिस्थिति है उसके ऊपर चलना ही होगा। लेकिन आपने जो भी परिस्थितियां आपकी जिंदगी में आई आपने अपना ली, कभी भी ऐसा लगा आपको कि आपको भगवान से भरोसा टूट जाता है या कभी टूट गया या ऐसा कुछ हुआ था? कई बार तकलीफें आई, बहुत सारी तकलीफें आई, क्योंकि इतना जो मैं बता रही हूँ इसके पीछे तकलीफें इससे कहीं ज्यादा है, लेकिन उसके बाद मुझे अपने आप पे विश्वास था, अपने कर्मों पे विश्वास था कि मैं जो काम कर रही हूँ मैं बहुत अच्छा काम कर रही हूँ। तो जब अच्छा काम इंसान करता है ना तो उसको कहीं तकलीफें आती जरूर है, लेकिन वो निकल जाती है जिंदगी से। बिल्कुल, सो आत्मविश्वास आपने जो बोला वो सबसे, दिस इज योर पर्सनल विल, यू नो कि ये सब कुछ होएगा क्योंकि आप पे खुद पे आपको भरोसा था। जी, तो दर्शकों जो हमारे सुन रहे हैं, तो नंबर वन है आत्मविश्वास होना चाहिए। जब भी आगे बढ़ना है, कोई भी कार्य में आगे बढ़ना है तो आत्मविश्वास होना चाहिए। जी, नंबर वन पॉइंट। यस बिल्कुल। और आपके जीवन की आपने बहुत सारे विन बताए कि आपने ये हासिल किया, सबसे पहली विन आपकी कौन सी थी? इस चीज के आपको ऐसा लगा कि आसमान अब आपका मकसद है? जी, मैंने जैसे बताया कि मेरी बहन जिस वक्त मरी थी, क्योंकि जिस वक्त की वो मेरे हालात थे, क्योंकि मैंने बताया जैसे कि हम लोगों को खाना तक के दो टाइम का नसीब नहीं था। मैं यहाँ से चेंबूर काम के लिए जाती थी, 60 पैसे मेरे पर्स में नहीं होते थे, और मैं चेंबूर से कुर्ला से चेंबूर तक मुझे पैदल चलना पड़ता था। आज अलग बात है कि मेरे पास में लग्जरी या गाड़ी है, आज मर्सिडीज होगी, ओडी होगी, जो भी होगी आज है, लेकिन 60 पैसे के लिए, तो ये जो हालात है ना ये इंसान को सिखा देती है। तो उस वक्त के जो हालात थे वो तो एक्चुअली मैं तो गरीबी में खुश थी, लेकिन ये जो मौत आ गई थी बहन की वो इतनी दर्दनाक थी, तो मैं नहीं चाहती थी कि बाद में फिर मेरी दूसरी बहन, मेरा भाई, मेरी माँ, मेरा बाबा इस तरह से तड़प के मरे और मैं खाली देखती रहूं, तो उनको कोई आंच ना आए। तो इस वजह से मुझे ये सारे चैलेंजिंग जॉब मैंने स्वीकार कर लिए। वो तो बहुत खूब हुआ, आपने सब चैलेंजेस भी स्वीकार किए, लेकिन एक बात मुझे आपको पूछनी है कि ये जब सब कुछ आप कर रहे हैं, अभी ये मल्टी मिलियन डॉलर कंपनीज के आप मालकिन होके बैठी, तो ये ऐसे तो कुछ नहीं हुआ, आपका कुछ दिमाग का प्लानिंग चल रहा होगा, तो ये प्लानिंग आप कैसे कर रही, आपके दिमाग में क्या चल रहा है कि आज मुझे ये करना है, इस घंटे से बाद ये करना है, कल मुझे ये करना है, आपका प्लानिंग आप कैसे करती है, वो हमारे साथ आप शेयर करें तो। तो एक्चुअली क्या है कि ये जो कंपनी मैंने जब टेक ओवर की थी, इस कंपनी के अंदर कोर्ट कचहरी अकाउंट मतलब ये सारे काम, तो मैं आपको बता दूं कि मैं लॉयर नहीं थी, लेकिन इस कंपनी की वजह से मैं लॉयर बन गई, क्योंकि बहुत सारे केसेस 140 लिटिगेशन, उसके बाद में और भी केसेस आते चले गए, तो सेशन कोर्ट से लेके हाई कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट तक मुझे केसेस लड़ने थे, तो लॉयर के साथ में बैठ के, एक्चुअली कंपनी के लॉयर थे, लेकिन उसके बावजूद भी वो सामने से मुझे बताते थे, अरे मैडम ये केस हम हारने वाले हैं, कैसे हारने वाले हैं भाई, नहीं नहीं ये है वो है वो है, मैं बोला नहीं मुझे बिठाओ काउंसिल के सामने, हमारे पास में ये पॉइंट है, इस पॉइंट के ऊपर हम केस जीत सकते थे, और वाकई मुझे बताते हुए आपको खुशी होती थी, और मेरे उस पॉइंट के ऊपर हम केसेस जीते,
तो आज 140 लिटिगेशन के केसेस तो वो सारे जीते ही जीते, उसके बाद भी कम से कम 15 केसेस हमारे और भी ऐड हो गए थे, वो भी हम सारे जीते। आज कोई भी कोर्ट की केस नहीं है। हमें इतना सारा जो लायबिलिटी देना था तो उसमें सीए भी मैं ही बनी। एक्चुअली मुझे कोई सीए का नॉलेज नहीं था, लेकिन कैसे पैसे लिए जाते हैं, कैसे पैसे दिए जाते हैं, क्या किया जाता है, ये सारी बातें, तो मेरा तो सारा टाइम ये सारी चीजों में चला गया। लेकिन मेरे पास एक बात और बहुत अच्छी है, ये मैं जानती हूँ, लोग एक चीज को देख लेते हैं और देखते हैं कि नहीं ये जो हम काम लेंगे इस काम में ये निगेटिव पॉइंट है और ये पॉजिटिव पॉइंट है। मैं निगेटिव पॉइंट रहेंगे ना तब भी मैं निगेटिव पॉइंट के ऊपर मैं पहला काम करती हूँ कि ये जो निगेटिव पॉइंट है ये कैसे दूर हो सकते हैं, अगर ये दूर हो सकते हैं तो हम पॉजिटिव कैसे जा सकते हैं और इसका हमको क्या फायदा हो सकता है। बस ये वाला तरीका है मेरा, अपना छोटा सा है लेकिन ऐसा ही। लेकिन बहुत इस्तेमाल किया ये तरीका और कहां के कहां से कहां की ऊंचाई तक आप पहुंच गए, बहुत ही अच्छा। अभी चैट बॉक्स में एक दर्शक ने मैसेज भेजा है कि वो बहुत ही हैप्पी है आपको सुन के, वो कुछ बोल नहीं सकते क्योंकि बहका गए हैं कि ये कैसी सक्सेस स्टोरी है, और वो चाहते हैं कि किसी तरह से भी आपको कोई कांटेक्ट करे, या दर्शकों में से किसी को भी आपको कोई कांटेक्ट करना है और आपके साथ संपर्क करना है, तो हम दर्शकों को बता सकते हैं कि आपके साथ कैसे संपर्क करें, आपकी कोई वेबसाइट है या कोई कांटेक्ट डिटेल, ईमेल या ऐसा कुछ आप दे सकते हैं? हाँ जी जी बिल्कुल दे देंगे। तो ये चैटबॉक्स पे या तो कॉन्टेक्ट कल्पना सरोजी ऑन फेसबुक, she will put her details of contact, where to contact her PA or to contact her website, her email address, then you can certainly get in touch with Kalpana Saroj ji. Thank you. और ये message था योगेन जोशी से। तो ये योगेन जी, I hope के आपका प्रश्न का उत्तर आपको मिल गया है। और कल्पना जी, आपने बोला CA भी आप बन गई, lawyer भी आप बन गई, और हर समस्या के साथ आपने आपका पूरा एनर्जी दिया, तो मैं आपको ये पूछ सकता हूं कि आप कोई ऐसा कोई बिजनेस मॉडल फॉलो करती है या सिर्फ आपकी प्रेरणा से ही सब कुछ होता है? नहीं, मैंने कुछ नहीं फॉलो किया, मेरे अपने अंदर से ये सारी चीजें कैसे निकलते हैं मुझे खुद ही नहीं पता है, लेकिन मैं खुद जब कोई ऐसे कुछ आ जाता है तो कैसे इसको सॉल्व करे, ये मेरी अपनी खुद की ही सारी कुछ सोच रहती है कि बस मैं ऐसे नहीं ऐसे कर सकती। तो यही एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है आपके बारे में, क्योंकि अभी आप तो कोई बिजनेस मॉडल फॉलो नहीं किया लेकिन फिर भी आप सक्सेसफुल हो गई, लेकिन आपको जान के आपका बिजनेस मॉडल अभी यूनिवर्सिटी में सिखा रहे हैं जी, उसके बारे में आप थोड़ा मुझे आप दर्शकों को कह सकते हैं प्लीज? जी एक्चुअली बताते हुए खुशी होती है कि मैं एक कम पढ़ी लिखी लड़की थी, मतलब एजुकेशन मेरा पूरा हुआ ही नहीं, उसके बावजूद मैं IIM की मैं गवर्नर बॉडी की गवर्नेंस बॉडी पे मैं हूँ, मैं डॉक्टरेट मुझे मिल चुका है, दूसरा मतलब इस आज MBA के स्टूडेंट्स भी मुझे पढ़ते हैं, यूनिवर्सिटियों में मुझे पढ़ाया जाता है, और अभी जस्ट एक 3-4 महीने पहले डॉटर डे कुछ था तो वहाँ के तेलंगाना के वहाँ से गवर्नमेंट ने मुझे भेजा कि हम स्कूलों में बुक्स में आपका सब्जेक्ट पढ़ाना चाहते हैं, तो कोई आपको एतराज करे तो मुझे कैसे एतराज हो सकता है, ये तो मेरे लिए खुशी की बात है। तो कहने का मतलब ये कि एक ऐसी लड़की जिस गाँव से आई हुई थी जहाँ पे आज भी 100 घर है, जहाँ मुंबई में आई थी तो उसको इतना डर लगता था कि कहीं मेरा कुछ हो ना जाए, मतलब एक जैसे रोड है एक जैसे घर है, इतना बड़ा देखा ही नहीं था ना कहीं, कई बार ट्रेनों से गिरी कई बार, तो बहुत सारा इतना स्ट्रगल करके भी आज उसी औरत के बारे में अगर यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जा रहा है या स्कूलों में पढ़ाया जा रहा है या कुछ, तो ये मेरे लिए वाकई में बहुत बड़ी बात है, और मैंने ऐसे सोचा भी नहीं था कि ऐसे कुछ होगा, मैं तो बस अपना काम था, मैं काम करती चली गई, बस इतना था कि उसमें सच्चाई और ईमानदारी थी, दूसरों के लिए कुछ करने की चाह थी, अपने लिए नहीं लेकिन दूसरों के लिए कुछ करने की चाह थी, इसलिए शायद कुदरत ने मेरे लिए बहुत कुछ कर दिया। लेकिन आप जैसे व्यक्ति जो इस पृथ्वी पर, इस धरती पर, इस भूमि पर है, तो आपसे हम लोग प्रेरणा ले सकते हैं, तो ये तो बहुत भाग्यशाली बात है आपके लिए और हम सब स्टूडेंट्स जो बिजनेस के स्टूडेंट्स होते हैं यूनिवर्सिटी में, कि एक एग्जाम्पल फॉलो करके इनको कैसे सबको इंस्पायर कर सकते हैं, तो ये तो
इट्स अ वेरी वेरी बिग अचीवमेंट इन लाइफ और आप सबको सैल्यूट करते हैं. इनफैक्ट अब चैट बॉक्स में अगर मैसेजेस पढ़ेंगे तो यही आता है सब कि मैम आपको सैल्यूट करते हैं, मैम आपको सैल्यूट करते हैं, सो इम्प्रेस्ड. एंड वो लगते हैं कि आप वो पूछ रहे हैं कि आप डू यू स्टिल कीप इन टच विद द गुजराती फैमिली दैट हेल्प्ड यू, आप वो उसके संपर्क में है अभी तक? खैर अभी तो मैं संपर्क में उनके नहीं हूँ, लेकिन उनके बहुत उपकार है मुझ पर. क्योंकि क्या हुआ कि उनके वहां से निकलने के बाद में इतना स्ट्रगल सामने था मेरे, तो मैं उस स्ट्रगल में रही और वो रिटायर होके गुजरात कहीं चले गए. लेकिन एक बात मैं बता रही हूँ, मेरे मुझे ऐसे लगता है कि यहाँ पे बहुत सारे गुजराती भाई है मेरे, गुजरात से मेरा बहुत करीब का रिश्ता रहा है. क्योंकि जब मैं बहुत गरीब थी तब गुजराती लोगों ने ही मुझे संभाला था. जब मैं कमानी में आई तब मेरे एक गुजराती भाई लंदन से ही थे, उन्होंने मुझे हाथ दिया था, उन्होंने थोड़ी मदद मेरी की थी. आज मोदी जी गुजराती है, वो भी मेरे बारे में बहुत सारी बातें करते हैं. तो इस तरह से शायद गुजरात से बहुत करीब का रिश्ता है. बहुत अच्छा. और एक मैसेज बहुत अच्छा आया है, वो मैं सब दर्शकों को पढ़ के बताना चाहता हूँ कि गोपेश तिलावाला के लिखा है और उसने लिखा है, कल्पना जी आप ABCD हो, एनीबडी कैन डू एनीथिंग. आपने ये तो ये बहुत ही अच्छा है. कल्पना जी आगे आपको एक सवाल पूछे हम, तो आपने एक के बाद एक कंपनी, एक के बाद कंपनी की मालकिन बनती रही जी. आपका गोल क्या है, आपका अल्टीमेट गोल क्या है लाइफ का? अभी आगे जो है मुझे एक्चुअली अभी थोड़ा काम कम करना था, लेकिन लोग कम करने नहीं देते, काम करने के लिए उत्साहित करते रहते हैं. तो खैर कोई बात नहीं है, जब तक जिंदगी है काम करते रहना चाहिए, मैंने भी ये सोच रखा है. तो अभी हम लोग जो है वो एविएशन स्कूल में जा रहे हैं, तो अभी हमारा जो है वो पाइपलाइन में सारा है काम. तो नागपुर में एक विहान बोलकर एक जैसे MISDC होता है, इस तरह का बड़ा सा वहां पर गवर्नमेंट के बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट है, इंडस्ट्रियल एरिया है. तो वहां पर हम लोग एक अपना एविएशन का स्कूल का काम कर रहे हैं. और वो जो मतलब वहां पर जो लड़के पायलट बनाना है, पायलट का जो ट्रेनिंग है, मेरा बेटा खुद पायलट है, तो पायलट ट्रेनिंग के लिए बच्चे लोगों को बाहर भेजना पड़ता है, जैसे लंदन भेजो, ऑस्ट्रेलिया भेजो, अमेरिका भेजो, इस तरह से भेजना पड़ता है. वहां भेजने के बाद में बहुत सारे पैसे लगते हैं. मेरा बेटा जब पढ़ा था करीबन आज से 5-6 साल पहले तो 50-60 लाख रुपया लगा था, आज तो अभी और भी ज्यादा होगा शायद. तो हम ये चाहते हैं कि इंडिया का पैसा इंडिया में रहे, यहाँ का बच्चा जो है वो अच्छे से मतलब पढ़ लिख जाए कम पैसों में और वो अच्छा पायलट बने. फिर एयरोस्पेस का है, फिर इंजीनियरिंग इंजीनियर है उसका है. और यही नहीं, हम लोग जो फ्लाइट आते हैं उसके इंजन रिपेयर करने का काम भी हम करने जा रहे हैं. तो ये सारा काम हमारा नागपुर में चल रहा है और बहुत जल्दी शायद ये हो जाएगा. अभी ये बीच में कोरोना वगैरह की वजह से ये 7-8 महीने हमारे गए, वरना अभी तक शुरू हो गया होता, लेकिन जल्दी ही शुरू हो जाएगा. ये पेंडेमिक के बारे तो सबको 6-8 महीने का और 1 साल का जो भी करना है वो पीछे ही रह गया, लेकिन इसी में भी हम लोगों को बहुत मजा आया कि टाइम भी मिला, सोचने का टाइम मिला, प्लानिंग का टाइम मिला. तो जो जैसे लाइफ में लिखा होता है ये 1 साल थोड़ा प्लानिंग में निकल जाता है. तो बहुत खूब कल्पना जी, आपका ये दूसरा जो प्रोजेक्ट है एविएशन का वो भी आपने शेयर करके हमारे साथ, ऐसे लगता है कि एक बिजनेस में आपका ब्रेन पूरी बिजनेसेस में चल रहा है. कमानी ट्यूब्स तो है ही, फिर ये एविएशन में है, फिर सब चैरिटी इवेंट्स आप कर रही है, जैसे आप स्पीकर है टेडएक्स के, तो इतना सारा आप कैसे कर सकती है एक दिन में, एक व्यक्ति सब कुछ कर लेते हैं आप, तो ये थोड़ा हमारे साथ आप शेयर कीजिए कैसे करते हैं सब कुछ. बस हो जाता है, ये तो मैं भी नहीं जानती कि कैसे करते हैं, बस हो जाता है. सोच लिया मुझे ये करना है, ये करना है, करना है, तो वो खुद ब खुद ऐसी शक्ति आ जाती है कि बस ये करना है तो बस करना है. तो जब अंदर से ऐसी बातें सारी आ जाती है तो फिर मैं अपने आप को रोक ही नहीं पाती, बस मैं कर लेती हूँ और वो हो जाता है. आपने बोला आप में शक्ति आ जाती है, तो वो शक्ति कैसे, आप भगवान द्वारा वो शक्ति प्राप्त कर लेती है? आप तो एक बुद्धिस्ट है, लेकिन आप बुद्धिज्म में भी इतना भरोसा रखते हैं कि ये शक्ति जो आ रही है वो रिलीजन द्वारा, स्पिरिचुअल द्वारा आती है या कैसे आती है आप में? जी मैं मेडिटेशन करती हूँ, मैं बुद्धा के फॉलोअर हूँ, तो
जाहिर सी बात है कि बस उन शक्तियों में शायद मुझ में भी आ जाती है। और आप ऐसे भी बोलते थे कभी कभी कि आप बुद्धिस्ट तो है, उसकी फॉलोअर भी है, और आप किसी पॉजिटिव स्पीकर को या पॉजिटिव मैसेजेस को सुनते हैं, तो कौन से और किसके मैसेजेस आप सुनते हैं? अभी अभी जस्ट जो करुणा की इसमें घर में रहना पड़ रहा है ना ज्यादातर, तो थोड़ा ये भी हो, तो मैं सद्गुरु को सुनती हूँ और इसको ओशो को सुनती हूँ और सद्गुरु को सुनती हूँ। जी सद्गुरु को सुनते हैं आप और ओशो को, इंस्पिरेशन स्पीकर्स हैं तो भी वो भी बहुत अच्छे हैं, कितना मार्गदर्शन मिलता है उन लोगों से भी। एक दो प्रश्न मैं आपको पूछूंगा कि आपको एक के बाद एक अवार्ड मिलते रहे, अभी आप तकरीबन 400 अवार्ड से भी ज्यादा आपको अवार्ड मिल गए हैं, और आप मुझसे बात कर रही थी तब आपने बोला कि अब तो घर में इतनी स्पेस भी नहीं है कि अवार्ड किधर रखेंगे, तो इतने अवार्ड आपने हासिल किए, आपको कैसा महसूस होता है? मुझे अपने आप पे बड़ा फक्र महसूस होता है कि मैं कुछ भी नहीं थी, जीरो भी नहीं थी जिस लेवल पे मैं थी, आज दुनिया ने मुझे इतना प्यार दिया, अपनापन दिया, इतना प्यार कि मैं समा नहीं पा रही हूँ अपने घर में, ये उनका प्यार ही है जो मुझे इतने सारे अवार्ड मिल रहे हैं, वरना मैं तो कुछ भी नहीं थी। आपको इतने सारे अवार्ड मिले, इसमें से आपको मालूम है सब अवार्ड आपके लिए बहुत मायने रखते हैं, लेकिन द मोस्ट प्रेस्टीजियस अवार्ड आपको कौन सा मिला? सबसे बड़ा तो पद्मश्री है, क्योंकि भारत सरकार ने जो दिया हुआ पद्मश्री है वो सबसे बड़ा अवार्ड है, उसके बाद में नारी शक्ति है और वो भी राष्ट्रपति भारत सरकार ने वो भी दिया हुआ है, तो वो एक बहुत प्रेस्टिजियस अवार्ड है मेरे लिए। और तीसरा मुझे नेपाल में मिला था, नेपाल में जो उपराष्ट्रपति के हाथों से वहां पे मिला था, वहां पे 22 राष्ट्र की सारी महिलाएं आई हुई थी, और 22 राष्ट्र की महिलाओं में कहीं सारी मिनिस्टर और मतलब बिजनेसमैन और बस सब सब इसी लेवल के सारे लोग थे, और उन लोगों ने जिस प्यार से मुझे वो अवार्ड दिया था, पूरे नेपाल की कंट्री में वो एक ही अवार्ड ऐसा होता है, उसका नाम कुछ और नाम है, तो वो अवार्ड जो है वो मुझे जब दिया गया तो मुझे इतना प्यार, और वो लोग इतने खुश थे मुझसे मिलकर, इतनी सारी लेडीज, हर कोई हमारे यहाँ मुंबई में जैसे मुकेश अंबानी जी है वैसे वहाँ नेपाल के एक उतने ही बड़े, तो उनके घर में हम लोगों को डिनर रखा गया, इतना प्यार से हर कोई मिलता था मुझे, और हर कोई वो सब कहते थे वो हमारा हीरो है, कल्पना सरोज आज हमारे घर में हमारा हीरो आया हुआ है, तो इतना प्यार, इतना अपनापन, तो मुझे सही में बहुत अपने आप पे फिर फक्र महसूस होता है कि मुझे इतना सारा प्यार मिला। बिल्कुल, सो नाइस टू हियर दैट। और अभी थोड़े एक बिजनेस के दो तीन सवाल है मैं आपको पूछूं, अगर आपको कोई एतराज ना हो। पूछिए पूछिए। तो अभी देखते हैं कि ये सारे बिजनेस डील्स होते हैं, तो ओवर द लास्ट फ्यू इयर्स, थोड़े तकरीबन थोड़े सालों से ऐसा लग रहा है कि इंटरनेशनल ट्रेड जो है वो थोड़ा कम हो जाता है, तो नेशनल ट्रेड जो होता है वो हो जाता है ज्यादा, और इंटरनेशनल को पीस, इंटरनेशनल ट्रेड में पीस को प्रमोट करना है, तो आप तो इतनी बड़ी बिजनेस वुमन एंटरप्रेन्योर हो गए, तो आपको कैसे लगता है कि ये इंटरनेशनल ट्रेड में थोड़ा पीस ला सके, आपके इस बारे में कोई ओपिनियन है? जी, पीस के बारे में तो मैं वैसे भी पीस के लिए काम करती थी पहले से ही, मतलब न्यूयॉर्क में वर्ल्ड पीस पेयर सोसाइटी बोलकर एक संस्था थी, उसके साथ में मैं जुड़ गई थी। उसके बाद में थाईलैंड में मुझे दो अवार्ड इसके लिए मिले हैं, बुद्धा कनुपाकन, मतलब पीस के लिए, क्योंकि बुद्धिज्म पे मैं काम करती हूँ तो बुद्धिज्म का मतलब ही है पीस, तो पीस के लिए काम करती हूँ, तो इसकी वजह से, तो थाईलैंड के भी काफी लोगों के साथ में वो लोग भी कहते हैं कि हमारे साथ में आप बिजनेस में जुड़ जाइए, यहाँ पर उनकी भी मुझे ऑफर है, दो अवार्ड उन्होंने दिया। साउथ अफ्रीका की गिन्नी के राष्ट्रपति ने मुझसे कहा कि आप हमारे यहाँ पर आइए, क्योंकि उन्होंने मुझे पढ़ा है शायद, देखा है शायद, मुझे बताते हुए बड़ी खुशी होती है कि उन्होंने यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि हमने आपका नाम नोबेल अवार्ड आपको मिलना चाहिए इसके लिए रिकमेंड किया, गिन्नी के राष्ट्रपति ने ये मुझसे कहा है, तो ये मेरे लिए कितनी बड़ी फख्र की बात है, और वो मुझे अपने गिन्नी में बुला रहे हैं कि आप हमारे साथ में यहाँ आओ, आपको कौन से लाइसेंस चाहिए, कहाँ जगह चाहिए, क्या चाहिए, आप हमें बताओ और हमारे साथ में यहाँ आकर बिजनेस करो। वाह जी, बहुत खूब, बहुत खूब।
तो ये इंटरनेशनल बिजनेस ट्रेड भी हो सकता है, थोड़ा पीस के बारे में भी कर सकते हैं। और जो भी ऐसे बोल रहे हैं कि आप इतनी सक्सेसफुल है, आप एक नारी हो के इतने सक्सेसफुल बिजनेस में हुए, पर्सनल लाइफ में हुए, स्पिरिचुअल लाइफ में भी आप इतने ही सक्सेसफुल है, तो ये सब दर्शकों ये जानना चाहते हैं कि आप अगर तीन मोस्ट इम्पोर्टेंट जो आपको लगे तीन पॉइंट है वो सबके लिए जो अगर आप आज कह सकते हैं तो वो तीन पॉइंट कौन से हैं कि कैसे हमको आगे बढ़ना चाहिए। मैं ये कहना चाहूंगी कि हिम्मत, मेहनत, सच्ची लगन, ईमानदारी, ये सब कुछ हमारे अंदर अगर है तो हम कहीं भी रुक नहीं सकते, कोई हमें रोक नहीं सकता, हम आगे बढ़ते ही चले जाएंगे। और अपना खुद का आत्मविश्वास, वो मुझे आपका बहुत अच्छा लगा। आपने पहले ही जब मैंने आपको इंटरव्यू के द्वारा पहले ही मैंने पूछा तो आपने बोला आत्मविश्वास जो है वो रखना है, सेल्फ पे कॉन्फिडेंस और सेल्फ पे बिलीफ रखनी कि हम कर सकते हैं। या वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कल्पना जी, थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग दोस पॉइंट्स, क्योंकि ये सबके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है और सब इस पॉइंट्स को अगर लाइफ में हम इस्तेमाल करें तो डेफिनेटली आगे बढ़ सकते हैं। और मुझे आपको ये पूछना है, अभी दो तीन दिन पहले ही आपको एक बड़ा अवार्ड मिला है। जी जी, हाँ, वो मिस्टर रामनाथ कोविंद जी से जी है, जो अभी प्रेसिडेंट है इंडिया के। जी हाँ, तो नहीं, उसके नारी शक्ति मिला है उनसे मुझे, ये आप हाँ, देख रहे होंगे, ये जो है नारी शक्ति, तो वो नारी शक्ति अवार्ड है। हाँ, तो ये नारी शक्ति है वो, थोड़ा आप हमें बता सकते हैं कि इसमें आपको क्या काम किया, कैसे किया और आपको ये अवार्ड द्वारा काम है, ये काम का सरकार के पास में कुछ मतलब मालूमात रही होगी और इसकी वजह से ये मिला है। पर पूरी भारत से कुछ 40 महिलाएं थी भारत की, पूरे भारत से, तो उसमें मुझे ये अवार्ड मिला क्योंकि जो हम लोगों के लिए काम करते हैं उस काम की वजह से ये सारा कुछ मिला है। बहुत अच्छा, तो ये अभी तो आपको अवार्ड की लाइन ही है, हम भगवान को इतना प्रे करते हैं कि आपके जैसे इंस्पायरिंग लेडीज हो, आपके जैसे इंस्पायरिंग जो नारी शक्ति है वो सब में आए और सब आगे बढ़ सकते हैं। ऐसा ही आप हमको इंस्पायरिंग मैसेज देते हैं तो ये सबके लिए बहुत ही इंस्पायरिंग, नॉट ओनली फॉर वुमेन कल्पना जी, ये इवन मैन के लिए ये मैसेज बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि आज आप नारी होके ये कह रहे हैं इसलिए ये सब नारी के लिए है, लेकिन द बिजनेस प्रिंसिपल्स आपने जो शेयर किए, जो लाइफ के प्रिंसिपल्स शेयर किए, वो इवन मैन के लिए भी एप्लीकेबल होते हैं। जी जी, थैंक यू वेरी मच। हाँ, तो मैं ये बोलने रहा था, अभी ये चैट बॉक्स में एक बहुत सुंदर सा मैसेज आया था, वो है कोई ट्रस्टी ऑफ ब्राह्मीन सोसाइटी नॉर्थ लंदन के है वंदना जी, वो बहुत ही आपको चाह रहे हैं और कह रहे हैं कि कभी एक बार आपको मिलने की खूब ख्वाहिश है उन लोगों की सबकी, तो जब भी नेक्स्ट टाइम लंदन आओ तो फेसबुक पे डाल देना कि आप लंदन आए हैं तो सब आपको मिल सकते हैं। जरूर जरूर जरूर, मैं भी मिलना चाहूंगी उनसे। कल्पना जी, अभी लास्ट क्वेश्चन मैं आपको पूछता हूँ, इसके बाद हम हमारे अगले कार्यक्रम में निकलेंगे, वो जो है रैपिड फायर राउंड। ओके, तो ये लास्ट क्वेश्चन है कल्पना जी आपके लिए, नेक्स्ट क्या है, आपका विजन क्या है, ये हमारे साथ शेयर कीजिए कि आपका फ्यूचर क्या है। उसके बारे में तो खैर मैंने अभी सोचा नहीं है क्योंकि इतने सारे काम हैं जो करते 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 यहाँ तक मैं आई हूँ, तो अभी आगे एक्चुअली अभी तो कहते हैं, बच्चे भी कहते हैं कि भाई आराम करो, बहुत हो चुका, अभी कितना काम करोगे, लेकिन आराम होता नहीं है ना, क्योंकि आदत ही नहीं है आराम करने की, तो इसके लिए काम तो है, तो काम करते रहना चाहिए और मैं काम करती रहूंगी। तो विजन में तो ये है कि अभी जैसे कि एक नया वो बिजनेस मेरा अभी स्टार्ट होने जा रहा है, दूसरा मेरी जो ये कंपनी है कमानी ट्यूब्स लिमिटेड, इसको मैं बहुत बड़े लेवल पे ले जाना चाहती हूँ, क्योंकि रामजी भाई कमानी जिन जो फाउंडर मेंबर्स थे इसके, वो भी गुजराती ही थे और उन्होंने जिस तरह से, जिस मुश्किलों से कंपनी को खड़ा किया था और उसके बाद में जो वर्कर्स उनके जिंदगी में आए और वो वर्कर्स को सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया, पता नहीं उनकी क्या बदनसीबी थी, और वो बेचारे मतलब दर बदर के हो गए, इतनी बुरी हालत हो गई कि उनके बच्चे आज है टाटा और बिरला के पास में काम करते हैं
अंबानी के साथ में काम करते हैं। लेकिन मैं आपको बताती हूँ, बताना नहीं चाहिए, नेकी कर और दरिया में डाल जैसे बोलते हैं, इस तरह से होता है। लेकिन फिर भी आज मैं बताना चाहूंगी कि जिस वक्त 2006 में कोर्ट ने मुझे कंपनी दी, तो मैं खुद उनके घर जाकर मैंने 51 लाख का चेक उनके फैमिली में दिया। तो उन्होंने इतना, उनको मतलब मेरे लिए ये हुआ कि उन्होंने इकोनॉमिक टाइम्स के पेपर एडिटर को बुलाया और उनको इंटरव्यू दिया और उन्होंने कहा कि ये कल्पना सरोज जो आई है ना, ये जरूर कमानी की बेटी रही होगी जिसको हमारे लिए इतना दर्द है, जबकि वो दे नहीं सकती। जबकि आपको मैं बताऊं कि उनकी जितनी प्रॉपर्टी थी वो बैंक के पास में थी और बैंक के सारे पैसे मैंने भरे, तो सारी प्रॉपर्टी मेरे पास आ जाती है ना, तो कंपनी की तो सारी आ गई, लेकिन उनका रहने वाला घर उसका भी प्रॉपर्टी मेरे पास में आया था, लेकिन उस घर के पेपर भी मैंने उनको दे दिए और 51 लाख रुपए। मैं पहली बार आपको शेयर कर रही हूँ, मैंने अभी तक किसी इंटरव्यू में नहीं बोला, किसी को नहीं बोला, क्योंकि बताने की जरूरत नहीं है। तो क्योंकि उनको इतनी तकलीफ क्यों आई, वो दर्द इतना था मुझे कि मैं क्या उनके लिए कर सकती हूँ, तो मैं यही कर सकती हूँ कि उनका घर बचाऊं और उनको 51 लाख का चेक मैंने जाके उनके घर दे दिया। इतना मेरे ख्याल से मैंने थोड़ा सा पुण्य का काम किया। देखो, थोड़ा सा पुण्य का, आप तो बहुत चैरिटेबल करते हैं, लेकिन ये तो महापुण्य का काम किया है आपने। और एक मैसेज जो चैट बॉक्स में है वो ही बोल रहे हैं, वो सरोज और मिनल जी है केन्या से, वो बोल रहे हैं कि स्ट्रगल का एक्सपीरियंस तो आपने किया लेकिन साथ भगवान को रखा जी, तो आपकी पूरी स्ट्रगल भी आसान हो गई। जिसको भगवान को साथ रखते हैं वो उनकी कामयाबी ही है। बिल्कुल सही है। थैंक यू सो मच, ये आपने बहुत ही अच्छा शेयर किया। और मुझे एक प्रश्न आपको पूछना था कि अभी आपने बोला आगे तो आप बहुत कुछ करना चाहते हैं, बहुत आगे निकलेंगे, रेस्ट मत कीजिए, क्योंकि आपका इंस्पिरेशन जो है वो पूरी दुनिया को मिलना चाहिए। और आपने एक बात साबित कर दी कल्पना जी, आप हमने जब आपके साथ फोन पे बात की थी कि इंग्लिश जो लैंग्वेज है वो नेसेसरी नहीं है बिजनेस में आगे निकलने के लिए, ये तो आपने खुद साबित कर दिया कि इंग्लिश आप समझते हैं, शायद थोड़ा बोल भी लेते हैं, लेकिन इतना ज्यादा नहीं बोलते, लेकिन इसकी जरूरत भी नहीं हुई आपको। नहीं पड़ी मुझे जरूरत जी, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और हम सबको ये जानना है कि डू नॉट गेट स्टॉप्ड बाय अ लैंग्वेज बैरियर, यूज योर ओन आत्मविश्वास और आगे निकल सकते हैं। बिल्कुल, बहुत ही इंस्पिरेशन हुआ कल्पना जी आपके साथ बात करने, आपके साथ इंटरव्यू करने के लिए, और सारे दर्शकों को ये सुनने में कि ऐसी भी एक नारी है जो जीरो से करोड़ों की मालकिन बन गई है अभी। सो थैंक यू फॉर शेयरिंग। अभी हम नेक्स्ट एजेंडा है हमारा रैपिड फायर राउंड। कल्पना जी, इसमें क्या होता है, मैं आपको एक सवाल पूछूंगा, शॉर्ट क्वेश्चन होगा, उसका शॉर्ट आंसर आपको देना है। ये शायद 16-17 क्वेश्चन है, तो हमको 2-3 मिनट में इसको खत्म कर देना है। तो आप रेडी हैं? बिल्कुल रेडी है। हाँ, तो ये हमारा पॉपुलर रैपिड फायर राउंड है आपके साथ कल्पना जी, यहाँ से हम शुरुआत करते हैं। तो पहला है नारी शक्ति, विमेन एम्पावरमेंट। कल्पना सरोज क्योंकि नारी शक्ति अवार्ड भी मिला है और वो तो मैं बिल्कुल। और नेक्स्ट वन, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर है। बिल्कुल। COVID-19 पेंडेमिक, ये दुनिया पे बहुत बड़ी आई हुई आफत है जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया है। जिंदगी की खुशी किस में है? संतोष में। सोशल मीडिया ये बहुत बड़ा अच्छा माध्यम है जिसकी वजह से हम मार्केटिंग या लोगों से बहुत अच्छे से जुड़ सकते हैं। आपकी ताकत क्या है? आत्मविश्वास। रविंद्रनाथ टैगोर, एक अच्छे साहित्यिक, चित्रकार और नोबेल अवार्डी संगीतकार। इंफोसिस के सुधा मूर्ति जी, एक अच्छी उद्योजक है और अच्छी लेखिका है और वो भी पद्मश्री है। बिल्कुल। आपकी सीक्रेट टू सक्सेस? वही, वो मेरा आत्मविश्वास जो है,
वही मेरी हिम्मत और ताकत है। शशि थरूर जी कांग्रेस के लीडर है। अमिताभ बच्चन जी नायक है, महानायक है इंडस्ट्री के। और नीता अंबानी जी धीरू भाई फाउंडेशन और रिलायंस फाउंडेशन की वो चेयरपर्सन है और बहुत सारे गाँव के लिए वो चैरिटी करती रहती है। आपके लिए योगा और मेडिटेशन कितना महत्व रखते हैं? बहुत ज्यादा महत्व रहते हैं, क्योंकि वो अगर दोनों है हमारे पास तो हम अच्छी जिंदगी जी सकते हैं, निरोगी जिंदगी जी सकते हैं। इंग्लिश में बोलते हैं प्रोक्रेस्टिनेशन और शायद हिंदी में ताला मटोल बोलते हैं। अच्छा, इसके बारे में? ताला मटोल, वो तो ताला मटोल कोई चीज का करना ही नहीं चाहिए, जो है वो उसको फेस करना चाहिए। रामनाथ कोविंद जी राष्ट्रपति है हमारे देश के। और जो शब्द आपने इस इंटरव्यू में कितनी बार बोला, आत्मविश्वास जी, आत्मविश्वास, उसके बारे में आप क्या बताएंगे? मेरा अपना आत्मविश्वास था, इसीलिए मैं ये सारा कुछ कर सकी। बिल्कुल। और लास्ट बट नॉट द लिस्ट, डॉक्टर ललित का ये रैपिड फायर राउंड आपको कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा लगा कि अमिताभ बच्चन के सामने बैठे हैं और हम वो क्या कौन बनेगा करोड़पति, पर यहाँ पर कोई नहीं मिलेगा हम आपको देखना चाहते हैं कौन बनेगा करोड़पति पे, बहुत अच्छा रहेगा जी मैं तो ये बोल रहा हूँ आपको कौन बनेगा करोड़पति पे आने की कोई जरूरत नहीं, आप हो ही करोड़पति नहीं नहीं ये प्रोग्राम मुझे ऐसे लगा, आपके सवाल और जवाब हम जो कर रहे हैं बिल्कुल। थैंक यू वेरी मच। ये हमारा रैपिड फायर राउंड इधर खत्म होता है और आपने बहुत ही अच्छी तरह से हमारे साथ ये रैपिड फायर राउंड खेला, उसके लिए आपके लिए बहुत बड़ी तालियां है ऑडियंस के तरफ से और मेरे तरफ से। सो थैंक यू वेरी मच। अभी कल्पना जी, ये टाइम तो, ये घड़ी जो है वो चल ही रही है, टाइम ऐसा हो रहा है कि हमारा प्रोग्राम अब एंड के तरफ आता है, लेकिन उससे पहले हम रेकमेंड करेंगे और रिक्वेस्ट करेंगे राग कृष्णा बेन पुजारा को, जो विक्की के प्रेसिडेंट है, लेकिन जो उससे पहले वो आपको थैंक यू करने के लिए आए, उससे पहले मैं उनके बारे में सब दर्शकों को और आपको थोड़ा बताना चाहता हूं, क्योंकि ये जो लेडी है कैमरा के पीछे बैठ के इतनी उनकी अक्ल चल रही है, इतने आगे निकल रहे हैं, लेकिन बहुत कुछ कर रहे हैं और बहुत कुछ जो मैं बोलने वाला हूँ वो उनके लिए भी जस्टिस नहीं करता है, क्योंकि इनके 100 times ज्यादा वो कर रहे हैं। वो कृष्ण पुजारा जो है, मैं अंग्रेजी में उनका परिचय दूंगा, कि हैज वर्क्ड विद एंड हेल्प डिवेलप स्टैट्यूटरी एंड वॉलंटरी सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन इन द यूनाइटेड किंगडम विद अ स्पेशल इंटरेस्ट इन सपोर्टिंग हेल्थ एंड सोशल केयर। At present, Krishnaben is a front runner in developing services to empower women nationwide as the chief executive of the Enfield Saheli Group. Krishnaben's impressive track record of success in promoting the concerns of women regarding domestic violence, forced marriages, trafficking, and female genital mutilation in the United Kingdom and over the world speaks volumes about her dedication and commitment to the communities. Through her work, Krishnaben has become an active ambassador and a voice of the communities, and currently also holds the following executive posts. She's the chairperson of the All Ladies League United Kingdom, President of the UK India Business Council of Women's Indian Chamber of Commerce and Industry, Chairperson of the Women's Wing Lohana Mahaparishad United Kingdom, Chairperson of the Domestic Abuse Operational Forum for Violence Against Women and Girls in Enfield, Chairperson for the Women's Wing National Congress of Gujarati Organizations United Kingdom, Secretary General for the Sardar Patel Memorial Society, United Kingdom, Justice and Equality Chairperson,
Ladies of All Nations International. She is also a trustee for the North London Asian Care. Krishnaben has served in various positions in the past as the chairperson of Women's Aid, president of Lohana Host Lions Club International, and general secretary of Brent Indian Association. In recognition of all her work and services to the community, she has been awarded by the various different bodies over the years. Kalpana ji, itna sara kaam to kar rahe hai, sab sansthao ke president banke ye baithe hai, lekin kitna sara kaam karte hai, fir bhi, jaise hum bol rahe hai, as a human being, Krishnaben is a very humble, very friendly, and always available to help personality. Krishnaben, I welcome you today on behalf of Wiki, your organization, to say a vote of thanks for our lovely guest speaker, Kalpanaben Saroj. Lovely. My God, I feel so inflated. Lalitpa, I have forgotten what to say now. Oh my God, the way it went on and on and on. It's lovely, lovely to have Kalpana ji here. And Lalit Bhai and Minaben, what an amazing job you are doing, you know. So I would start off officially in terms of thanking Minaben Kagram, a retired philanthropist, who has been amazing with Dr. Lalit Sota, whom I've known personally for a long, long time. And the amazing work you do, apart from looking after your patients, the way you have integrated within the community and the work you do, and especially during the pandemic, you've been really busy. Both of you have been really busy in terms of keeping everybody healthy and well. I mean, your yoga sessions early in the morning, I mean, from March, I was like watching, and it really kept everybody being fit. But you, during this time, every week, you bring in so many celebrities, very well-known people. So you've actually, what you both of you are doing is like introducing to the community, to the wider community, the work that you do. And there goes my... Can we unmute Krishnaben, please? Minaben, is it possible to unmute her? And Krishnaben, you can unmute yourself. Sorry, yeah, that was my baby, sorry. So I'm really pleased the work that both of you are doing, and especially also Ellie, who is your supporter, especially to Minaben. I mean, I have been actually attending most of your Zoom sessions every Saturday. I look forward to it because I've learned to meet quite a lot of people. Now, in terms of Kalpana Di, I'm going to share something for you. I think people need to know, and I think she has not shared, and there is a very good movie being made by her right now by Hollywood, and hopefully it should come out within a year and a half, and due to the pandemic it has been delayed, but she is a famous person and we are very, very lucky to have her here. And I'll tell you the roles are going to be played. Kalpana Di, bata do kon role kar rahe hai aapka? Bata do? Yeah, Hrithik Roshan, Priyanka, Jackie Shroff. I mean, there are so many people because of her life. There are so many different actors that they are going to play. And please watch out this space because it's going to be an amazing. It's going to be launched by the Hollywood company. And I'm not going to share any more details on it. But it's such a great feeling. And her book is being written by her daughter, Seema. So there is quite a lot. So I know she talked about her aviation project, but these are the other projects. I am really pleased that as the Wiki chair, but as an individual, me and Kalpana ji has been connected for quite a long time. So Vandana, please definitely next time Kalpana ji is here within the next few months, we'll make sure that you get to meet her. And anybody else who wants to meet Kalpana ji, like Lalit Bhai knows, she's an amazing soul and she's always happy to meet people. People person hai hamari di. Theek hai? So thank you once again. And on behalf of Wiki UK, we are very pleased and delighted to have been part of the association in terms of hosting today's session. And a special thanks to all of you for being part of us. And I now pass it on to Lalit Bhai. Lalit Bhai, all yours. Thank you. Thank you, Krishnaben. Thank you for all the kind words for ourselves. But thank you very much for thanking Kalpanaben Saroj, who, as you said, is an amazing soul. And
the movies part, I kept it a little bit quiet at the moment because I wasn't sure, but thank you for sharing that. And also to let the viewers know, she actually produced a movie, a Marathi movie, which was a true story. And that was the most amazing. That's where your film, aapka jo film ka karyakram tha, aap producer ban ke aayi thi, KS Productions, wo Marathi picture ke, aur abhi aapke baare mein ye picture ho rahi hai. That is amazing. Aapki autobiography likh rahe hai, wo bhi amazing hai. Kalpana ji, we are so delighted and thank you so, so much from the bottom of my heart ki aap hamare saath aaj aaye. आज का कार्यक्रम जो फिनाले तक पहुंच रहा है तो हमारी मीना बेन जो वहां बैठ के खड़ी है महाराष्ट्र साड़ी पहन के, तो उनके द्वारा आपको वोट ऑफ थैंक्स मिलेगा और फिर उसके बाद ये प्रोग्राम हम समाप्त करेंगे. तो मीना बेन को हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आपके लिए वो ट्रेडिशनली थैंक यू बोल सके और ये प्रोग्राम का समाप्ति हो सके. थैंक यू ललितिया. लेडीज एंड जेंटलमैन, behalf of Lalit Bhai and myself, thanking you all, Vicky, Krishna Ben, Anita Ben, and her husband who was trying to help as well, and the members of Vicky, and others who are watching on live on Facebook. Kalpana Ben, my father was also in police, special police in Crown. So maybe in the same time in Kenya. Acha. Yeah. Anita Ben, Bond Street is my favorite street. I miss it. Really used to like Bond Street whenever I'm in London. It must have been lit now for Christmas. So I will now end up by saying, Ellie, I would like to meet him. I keep him away from me. He has started university. And I'm scared that I will get COVID because I'm quite young. Thank you. Say hello to that is Saroj Ben. And, hi, Saroj Ben. Lalit. Hi, Lalit. How are you doing? I'm good. Dhanyawad. Bahut bahut shukriya. Thank you so much to everybody. Lalit, bhai, over to you. Thank you very much, ladies and gentlemen. I've got a message here, Kalpana Ben. Aapki movie ka naam aap share kar sakte hain? हाँ, खैरलांजी चा माथ्यावर मराठी नाम है खैरलांजी. वो गांव है, एक नाम था खैरलांजी. वहां जो घटना हुई थी बड़ी ही दर्दनाक घटना हुई थी, तो उसके लिए माथे पे मतलब सर पे खैरलांजी चा माथ्यावर मतलब खैरलांजी एक गांव है, उसके माथे के ऊपर इस तरह सा कलंक लगा है ना, तो इसलिए ऐसा नाम रखा गया था पिक्चर. अच्छा अच्छा अच्छा. और मुझे क्या नाम उनका, मीना. हाँ, मीना जी ने जो साड़ी वगैरह पहनी है मुझे बहुत अच्छी लगी है, और मुझे ऐसे लगता है कि खासकर वो मैं आ रही हूँ इसलिए साड़ी पहनी है, वो भी मराठी साड़ी है हमारी, इसको पैठनी साड़ी बोलते हैं. और बहुत अच्छा लगा उनसे मिलकर और उनसे बात करके. और कृष्णा बहन तो हमारी कृष्णा बहन ही है, मैं कई सालों से उनको जानती पहचानती हूँ. जब भी मैं आती हूँ वहां पर तो वही हमें यहाँ वहां ले जाते हैं और उन्हीं के साथ में हम घूमते फिरते हैं, बड़ा अच्छा लगता है. Thank you, Kalpana Ben. Thank you so much once again. On behalf of Meena Ben, myself, I would like to let the viewers know that this is an amazing celebrity guest speaker that we've had today. Absolutely inspiring, absolutely motivating, and really to set an example on Atma Vishwas, we have Kalpana Sarojji who came with us. So if I can relate today's topic, Kalpana Sarojji equals to Atma Vishwas, or Atma Vishwas equals to Kalpana Sarojji. So thank you once again, ladies and gentlemen, for joining in today. Stay tuned for our next Saturday. The Zoom session is with the famous person called the son of Anand Bakshi, Mr. Rakesh Anand Bakshi, comes in with amazing stories to share with us. Ladies and gentlemen, have a pleasant afternoon, evening, and a good night. And thank you to Vicky for collaborating with us. Krishna Ben, Anita Ben, thank you.